जीवन की शुचिता को, पवित्रता को, धन्यता को, जीवन के आनंद को और जीवन की सफलता के साथ जीवन की सार्थकता को सिद्ध करने का अवसर पाए। अवसर कभी कभी द्वार पे दस्तक देते हैं। देखा जाए तो जीव के लिए मनुष्य देह भी एक अवसर ही है, ये अवसर है। लेकिन हम चूकते हैं, हम चूक जाते हैं। कभी कभी हम निरर्थक लालसाओं के चंगुल में फंस के चूक जाते हैं। प्रत्येक व्यक्ति की कामना है सुखी होने की, और सुख भी टेम्परेरी नहीं, परमानेंट, सदा शाश्वत सुख। सुख की तलाश में सब है, पर सुख का एड्रेस किसी को भी नहीं पता। कोशिशें हैं, ये नहीं जानते कि हमें जो प्राप्त हो रहा है वो पर्याप्त है। नहीं, हमें जो प्राप्त है वो हमें पर्याप्त लगता नहीं। जो किसी दूसरे के पास है उसे हमें प्राप्त करना है। ये ऊहापोह है, ये द्वंद है, ये क्लेश है, ये संघर्ष है, आप कुछ भी कह लो। करते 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 चिता पे चढ़ जाती है काया। जीवन निकल गया तो जीने का ढंग आया, जब क्षमा बुझ गई तो महफिल में रंग आया। मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा, जब बूढ़े तन के हरेक पुर्जे में जंग आया। गाड़ी निकल गई तो घर से चला मुसाफिर, मायूस हाथ मलता वापिस बेरंग आया। फुर्सत के वक्त में ना सुमिरन का वक्त मांगा, उस वक्त वक्त मांगा जब वक्त तंग आया। आयु ने नत्था सिंह जब हथियार फेंक डाले, तो यमराज फौज लेकर करने को जंग आया। जीवन निकल गया तब जीने का ढंग आया, बीत गया, रीत गया, चूस लिया, सोख लिया, लूट लिया। कुछ रास्तों ने लूट ली, कुछ मालियों ने लूट ली, कुछ राहों ने लूट ली, कुछ मालियों ने लूट ली, लेकिन चमन की बहारें चमन तक पहुंच ना पाई। जीवन की धन्यता, जीवन की कृतार्थता, जीवन की पूर्णता, धर्म ग्रंथों ने कितना डिम डिम घोष किया, कितना डिम डिम घोष किया। बार बार कहा जगत में रहो पर जगत के होकर नहीं। हो नाव तट से बंधी, हो नाव तट से बंधी, लहरों की मनमानी ना हो, नाव को उस पार जाने में कोई परेशानी ना हो। देख माझी याद रखना, कोई नादानी ना हो, नाव तो पानी में हो पर नाव में पानी ना हो। देख माझी याद रखना। हम चूक गए, हम चूक गए। किसी नाव का एक दो छेद पर्याप्त होता है नाव को डुबोने के लिए। यहां तो जिंदगी की पूरी नाव छिद्रों से ही भरी है, लालसाओं के कीचड़ से भरी। डगमग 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 नाव, न सुख का पता, न आनंद का पता, न पगों में नृत्य, न आंखों में खुमारी। किसको ढो रहे हैं, क्यों ढो रहे हैं, कुछ विवेक नहीं, कुछ बोध नहीं।